नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा नेटमेट से कैसे आप दवाई मंगा सकते हैं घर बैठे। मैंने अभी नेटमेट से कुछ दवाइयाँ मंगाई हैं और अभी मुझको ये देखिए आज मुझको प्राप्त हुई है। ये मुझको 192 रुपीज़ में कुछ दवाइयाँ पड़ी हुई हैं और ये मुझको ही मिली है, आज मिली है। और ये देख सकते हैं आप, चेन्नई से ये दवा मुझको अभी आज डिलीवर हुई है और यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी 192 रुपीज़ में लखनऊ में मुझको पड़ा हुआ है और मुझको इसमें शिपिंग चार्ज नहीं पड़ा हुआ है बिल्कुल भी। अगर 1000 रुपये से ज़्यादा का सामान मंगाते हैं तो आपको इसमें कोई भी शिपिंग चार्ज नहीं देना पड़ता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग इस नेटमेट से जो दवाई आई है उसकी अनबॉक्सिंग करके देखेंगे कैसे इन्होंने किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको बड़ा अच्छा सा इन्होंने पैक करके दिया हुआ है कि कोई दवा ख़राब ना हो। तो मैं इसको यहाँ से हटा रहा हूँ। तो ये देखिए मैं इसको यहाँ से अनबॉक्स कर रहा हूँ। बहुत ही अच्छा इन्होंने पैक करके दिया हुआ है। तो चेन्नई से आ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है, अच्छा है, इनको देना पड़ेगा। तो यहाँ से मैं इसको ब्रेक कर देता हूँ। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और ये देखिए मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। बहुत ही अच्छी तरीके से इन्होंने पैकिंग करके दी हुई है और यहाँ पे मैं इसको ये देखिए अनबॉक्स कर रहा हूँ। और यहाँ पे देखिए कितना अच्छा उन्होंने दिया हुआ है। इसके अंदर जो दवाइयाँ हैं उसको भी एक और कवर में करके दिया हुआ है इन्होंने। ये देखिए पूरा मैं हटा दे रहा हूँ। ये देखिए दवाइयों को भी इन्होंने डबल रैप में करके दिया हुआ है। और ये देखिए दोस्तों, दो चीज़ें मैंने मंगाई थी, तो वो मुझको डिलीवर हुआ है। और ये देखिए इसके अंदर आपका ये पूरा बिल दिया हुआ है, इसको आप ध्यान से देख सकते हैं। ये देखिए netmeds.com इंडिया की फार्मेसी। और ये जो मैंने मंगाया है पूरा नाम लिखा हुआ मेरा, कहाँ पे आना है इनको और क्या क्या चीज़ें हैं, पूरा उन्होंने 192 रुपीज़ में मुझको पड़ा है। ये 2 क्वांटिटी आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है, क्योंकि मैंने काफ़ी सामान मंगाया हुआ है इसमें नेटमेट से। तो अभी मुझको एक डिलीवर करके गया है कुरियर मैन और हो सकता है कि शाम तक मुझको दूसरा भी रिसीव हो जाए। तो आप देखिए बहुत बढ़िया उन्होंने किया है। इसको मैं अलग रख दे रहा हूँ। इसके बाद देखिए दोस्तों, ये दवाई को भी इन्होंने डबल फल के अंदर रखा हुआ है। बहुत ही सुंदर तरीके से इन्होंने किया हुआ है। ये देखिए दोस्तों, ये दवाई मैंने मंगाई थी ऑस्टो की, बहुत बढ़िया दवा है जो मैंने मंगाई है यार। ये देखिए मुझको रिसीव हो गया है। और ये दूसरा मैंने मंगाया था ग्लूकॉन-डी और ये भी मुझको आज रिसीव हो गया है। तो अब घर बैठे आप नेटमेट से बहुत ही अच्छी तरीके से आप बिना किसी दुकान में जाए हुए ऑनलाइन शॉपिंग करके मंगा सकते हैं दवाई भी। और इसमें आप बेनिफिट भी पा सकते हैं, कुछ दवाइयों को छूट भी मिलती है। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा। अगर आपको भी अच्छा लगा है तो आप भी इसको मंगा सकते हैं नेटमेट से। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर अभी आप तक हमने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।